अगर आप दोस्त के साथ बैठे हो, आप पता नहीं क्या ही बदमाशियाँ करते हो और दोस्त कहीं और बिजी, ऐसा कुछ खास काम नहीं कर रहा, बट कुछ आपस में बातें नहीं करते, फिर भी एक नो अजीब सी अच्छी सी फीलिंग आती है। पता नहीं आपके दोस्त नहीं है, मेरा तो भाई ये बहुत सालों से दोस्त है। अभी मैं बहुत टाइम के बाद घर आया हूँ, आपको दिखाता हूँ अपना दोस्त हीरो।